अगर आपके घर में भी है लड्डू गोपाल तो भूलकर भी न करें ये 4 सबसे बड़ी गलतियाँ। इनमें पहली गलती है रात में लड्डू गोपाल के कपड़े न बदलना। उन्हें दिन वाले भारी कपड़ों और गहनों के साथ ही सुला देना। रात के लिए श्री कृष्ण के अलग हल्के वस्त्र और हल्की माला जरूर होनी चाहिए। रात में उसे ही पहनाएं। दूसरी गलती है कि रात में भी श्री कृष्ण को बैठाए रखना या बिना इत्र से उनकी मालिश किए उन्हें सुला देना। ऐसी सेवा श्री कृष्ण बिल्कुल भी स्वीकार नहीं करते, इसलिए रोज रात को लड्डू गोपाल को लेटाकर कुछ देर तक इत्र से उनकी मालिश अवश्य करें। तीसरी और सबसे बड़ी गलती जो हम में से ज्यादातर लोग करते हैं, जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वो तीसरी गलती है रात में श्री कृष्ण के पास भोग या पानी न रखना। बाल गोपाल को रात में भी भूख लग सकती है, इसीलिए उनके पास रात में खाने को कुछ सूखे मेवे, फल और जल का एक पात्र ढककर जरूर